बिल्कुल बस। हाँ वेरी गुड। मजा आ गया। है ना, ऐसे तेज से आवाज आती है ना। बस ढीला जोड़ेंगे, हाँ बस, हाँ ठीक है। एक गहरी लंबी सांस लो, छोड़ो, ठीक है। हाँ इधर गहरी लंबी सांस छोड़ेंगे। नहीं आपको नहीं आई बस? आई आपको बात? हाँ। अच्छा। क्या प्रॉब्लम आ रही थी जब आप यहाँ पे आए थे तो? एक्चुअली मैं ट्रेन से सफर करके आई थी ना, तो मेरे बैक में काफी ज्यादा पेन हो रहा था। तो अभी यहाँ पे ट्रीटमेंट लिया, आज आपका फर्स्ट डे था। हाँ, कैसा था ये पूरा एक्सपीरियंस? बहुत अच्छा लगा मुझे। और कितना रिलीफ लग रहा है? काफी 60-70% रिलीफ अभी बेटर लग रहा है। हाँ, ठीक है, जो एक्सरसाइजेस आपको बताइए ना वो आपको करनी है। ओके, ओके, थैंक यू।